أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد، فقال الله تبارك وتعالى: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وقال عليه الصلاة والسلام: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. صدق الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. عزیز ساتھیو، پیارے دوستو، ماؤں بہنوں اور خواتین اسلام، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور ہمیں جس طرح اس مبارک مجلس میں جمع کیا ہے اسی طرح ہمیں جنت الفردوس میں جمع کرے، آمین یا رب العالمین. کل کی مجلس کا اختتام گناہوں کے بحث سے جڑا ہوا تھا. ہم نے کل کی مجلس میں توحید الالوہیہ سے آغاز کیا. ہم نے دیکھا کہ الوہیہ کا کیا معنی ہے، الہ کا کیا معنی ہے، الہ اور عبادت کیا چیز ہے. پھر ہم نے یہ دیکھا کہ عبادت کی کیا قسمیں، پھر عبادت کی اس عظیم تصور کو جو اسلام دیتا ہے اسے دیکھنے کی کوشش کی. پھر ہماری بات رکی تھی گناہوں پر. آج ہم انہی باتوں کو آگے بڑھاتے ہیں. آج کی گفتگو بھی توحید الالوہیہ سے جڑی ہوئی ہے. اگر موقع ساتھ دے تو ہم انشاءاللہ توحید الاسماء و صفات میں بھی چند باتیں پیش کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. تو توحید الالوہیہ، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، ایک ماننا اللہ کی عبادت میں. توحید الربوبیہ میں اور الوہیہ میں فرق یہ ہے کہ ربوبیہ میں ہم اللہ کے کاموں میں اللہ کو ایک مانتے ہیں، الوہیہ میں ہم جو اللہ کے لیے کام کرتے ہیں یعنی عبادت، اس عبادت میں ہم اللہ کو ایک مانتے ہیں. یعنی عبادت صرف اللہ ہی کی کرتے ہیں، کسی اور کی عبادت نہیں کرتے. توحید الالوہیہ کی جب بات آتی ہے تو عبادت کی بات چھڑ جاتی ہے. جب عبادت کی بات آتی ہے تو ساتھ ساتھ عزیز دوستو ایک دوسری چیز کا بھی ذکر ہونا ضروری ہے، اور وہ ہے عادات. دیکھیے، ہم نے گزشتہ کی مجلس اور اس سے پہلے کی مجلس میں یہ بتایا تھا کہ انسان یا تو پھر کہتا ہے، بولتا ہے، یا تو پھر کرتا ہے، اس کے سیئنگز ہیں یا پھر اس کے ایکشنز ہیں. اور ان سیئنگز اینڈ ایکشنز کو عبادت میں بدلنے کے لیے اسے اللہ کی محبت اور اللہ کی رضا جوئی، ان دو چیزوں کو شامل کرنا ہے، تب جا کے اس کی ہر حرکت عبادت بن جاتی ہے. تو اللہ کی رضا مندی، اللہ کی محبت ہو تو وہ عبادت، اگر اللہ کی نافرمانی ہو تو وہ گناہ. اور اس کی ہم نے تفصیل دیکھ لی. یہ دونوں کے درمیان ایک ایسا سپاٹ ہے جسے کہتے ہیں عادات، جسے کہتے ہیں عادات. یعنی یہ کام ہم اپنے لیے کرتے ہیں، اس پر کوئی اجر نہیں. ایک آدمی کھاتا ہے، پیتا ہے، اس میں وہ اللہ کی محبت، اللہ کی رضامندی نہ چاہتا ہے، نہ اس تعلق سے اس کا ذہن اس طرف متوجہ ہے، بلکہ وہ اپنے لیے کھاتا ہے، اپنے لیے پیتا ہے، اور کھانا پینا تو حرام نہیں. تو یہ جو کام ہم جو انسان کرتے ہیں جن میں ہم عبادت کی نیت نہیں کرتے، ان کاموں کو عادات کہتے ہیں، ان کاموں کو عادات کہا جاتا ہے. تو آپ کے پاس اس اعتبار سے تقسیم کچھ ایسی بن گئی، ایک عبادات، دوسری عادات. عبادات جن میں ہم
अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह की रजामंदी चाहते हैं। और आदात हराम तो नहीं, बल्कि हम इसमें अपना फायदा, अपनी जरूरियात पूरी करते हैं। यह है आदात। क्या आदात में सवाब मिलेगा, अजर मिलेगा, रिवॉर्ड मिलेगा? नहीं, आदात में ना अजर है ना गुनाह है, ना सवाब है ना सजा है, बल्कि दोनों के दरमियान एक चीज है जो हम इंसान करते हैं, इसे कहते हैं आदात। दोस्तों, तो आपके पास इबादत और आदात, लेकिन हम इन आदात को भी इबादत में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, इन आदतों को भी हमने अल्लाह के लिए किया तो वो चीज बन जाती है इबादत। अब आगे बढ़िए, एक दूसरी बात भी जान लीजिए। इबादत, इबादत जो है इसमें ही बिदात हो सकती है, आदात में बिदात नहीं। इबादत आप करते हैं अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह की रजामंदी हासिल करने के लिए। अगर आप इन आदात को अपने तौर से कर रहे हैं और इसमें ना अल्लाह की खुशी है ना मोहम्मद रसूलुल्लाह की बताई हुई बात है, तो इसे कहते हैं बिदात। तो आदात से जुड़े हैं बिदात, अस्तग़फ़िरुल्लाह, इबादात से जुड़े हैं बिदात, आदात से नहीं जुड़े हैं। अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। तो बिदात का आगाज इबादात से है, इबादात से ही इसका ताल्लुक है। आप वहां पर अगर दो कंडीशंस पूरे नहीं करेंगे तो वो अमल बिदात बन जाती है। यानी इबादात में अगर आपने दो कंडीशंस पूरे नहीं किए तो वो इबादात बिदात में बदल जाती है। वो दो कंडीशंस क्या है? पहला कंडीशन अजीज दोस्तों, इबादत कबूल होने, ऐसे लिख लीजिए, इबादत कबूल होने के लिए दो कंडीशंस हैं। इबादत अल्लाह के यहां मकबूल होने के लिए दो कंडीशंस हैं। पहला कंडीशन, इबादत सिर्फ अल्लाह के लिए हो, इबादत सिर्फ अल्लाह के लिए हो, जिसमें अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह की रजामंदी, ये पहला कंडीशन। अच्छा, हम इंसानों को कैसे पता चलेगा कि फुलान अमल करने से हम अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह की रजामंदी हासिल कर सकते हैं, फुलान अमल में इसे अल्लाह पसंद करता है, इसे हम कैसे पहचान सकते हैं? इसके लिए हमारे पास कोई जरिया नहीं सिवाय नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी के, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा के अलावा हमारे पास इस ताल्लुक से फर्क पैदा करने के लिए कोई दूसरा जरिया नहीं है। तो फुला अमल इसमें अल्लाह की मोहब्बत है, फुला अमल इसे अल्लाह पसंद करता है, अल्लाह इससे राजी होता है, ये हमको बताएंगे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्योंकि हम इंसानों के पास नॉलेज नहीं, क्योंकि हम उस जानते नहीं। अब देखिए, हम नमाज पढ़ते हैं, खड़े होते हैं, तकबीर, फिर क़याम, फिर रुकू, फिर सजदा, ये एक्शंस हैं, ये हरकतें हैं। क्यों पहले क़याम बाद में रुकू फिर बाद में सजदा? क्यों पहले सजदा नहीं, क्यों बाद में क़याम नहीं? ये इस तरतीब से क्यों अदा करें? फिर तशहुद, फिर सलाम, और उसके बाद हम जाते हैं हज करने के लिए, तो हज में एक एहराम हम बांधते हैं, एक सफ़ेद कपड़ा पहनते हैं। क्यों क्यों ऐसा कपड़ा पहने? हम जो कपड़ा पहनते हैं उसी कपड़े में हज कर ले। तो हमको मालूम नहीं कि हमको ये पहचानने का ये परख हमारे अंदर नहीं है कि ये चीज इबादत है, इसे अल्लाह पसंद करता है, इसे अल्लाह पसंद नहीं करता, हम नहीं जानते जब तक कि हमको मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं बता दें। मोहम्मद रसूलुल्लाह बताएंगे कि भाई देखो, आपका ऐसा खड़ना ये अल्लाह चाहता है, आपका रुकू करना इसे अल्लाह चाहता है, सजदा करना ये अल्लाह पसंद करता है। अक़रब मा यकूनु अल-अब्दु वा हुवा साजिद, अल्लाह के करीब बंदा उस हालत में होता है जिस हालत में वो सजदा कर रहा होता है। तो ये हम ही बताएंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत का मकसद क्या है? क्यों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनकर हमारे दरमियान आए? हमें अल्लाह की इबादत सिखाने के लिए, यही तो मिशन है ना। हम यही तकरीर सहाबा की सुनते हैं जब भी वो किसी बादशाह के पास जाते हैं, इस्लाम की नुमाइंदगी करते हैं, रिप्रेजेंटेट करते हैं, रिप्रेजेंटेशन करते हैं, तो ये कहते हैं कि हमें अल्लाह ने भेजा है, हम हमारे दरमियान मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। और उनका कहना यह है कि हम इंसानों की इबादत से निकाल कर इंसानों की अल्लाह की इबादत में दाखिल कराना चाहते हैं, यही तो मकसद है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आने का मकसद, बेअसत का मकसद ये है कि वो बताएं कि भाई इबादत यही है। इसीलिए हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह अन्हु कि वो हदीस याद आती है जिसमें उन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर चीज़ की तालीम दी, यहाँ तक कि अगर परिंदा पर मारता है, अगर उसके पर मारने में हमारे लिए कुछ फ़ायदा है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें उसकी तालीम दी। तो किसी ने पूछ लिया, क्या आपके नबी ने कैसे कज़ाए हाजत करना है इस ताल्लुक से भी सिखाया है? तो कहा कि हाँ, हत्तल खरा, कैसे कज़ाए हाजत करना है, उसके क्या तरीक़े हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है, कैसे अपने आप को साफ करें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तालीम दी, कैसे कैसे तालीम दें, कैसे जो है गुस्ल लें और कैसे तहारत हासिल करें, इन तमाम चीज़ों का तालीम, तमाम चीज़ों की तालीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने का मकसद इबादत सिखाना। अब इबादत क्या है वही बताएंगे हमको, वही एक जरिया है, कोई दूसरा बता नहीं सकता। कोई दूसरा ये नहीं कह सकता कि भाई इससे अल्लाह खुश हो जाएगा, कह सकता है नहीं कह सकता है, क्यों? उसके पास वही नहीं आती, उसके पास अल्लाह का कलाम नहीं है, अल्लाह उसे नहीं सिखाता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीज़ों की तालीम दी वही इबादत है, जिन चीज़ों को उन्होंने छोड़ दिया वो इबादत नहीं हो सकती। ये कायदा अच्छी तरीके से याद रख लीजिए। तो ये इबादत है, इससे अल्लाह खुश होगा, इससे अल्लाह खुश नहीं होगा, ये हमको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें बताएंगी। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई पूरी बातें, बताई हुई पूरी हदीसें अल्लाह सुबहानहु व तआला ने उसकी हिफाजत कर ली, पूरे का पूरा मजमुआ हमारे पास महफूज है। हम बड़ी आसानी से जान ले सकते हैं कि क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे कहा है कि नहीं कहा है। तो ये मजमुआ हमारे पास मौजूद है, तो इसलिए घबराने की कोई बात नहीं, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई बातें वो हमारे पास मौजूद हैं। तो इबादत की पूरी तफसील नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखा दी। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा कहते हैं, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए तो मदीने वालों को देखा कि वो एक अजीब व गरीब हरकत करते हैं। चूँकि वो काश्तकार थे, किसान थे, तो वो करते ये थे कि नर दरख्त के फूल उठाकर मादा दरख्त के फूलों में रखकर बांध देते थे, इसे तलकीह कहते हैं, जिससे खजूरों की पैदावार में इजाफा होता है और ज़्यादा खजूर निकलते हैं, तो इससे उनकी तिजारत और सचती है, संवरती है और फलती है, फूलती है। तो जब मदीने वालों ने किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से आए हुए थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के वालों के पास ट्रेडिंग है, बस तिजारत है, उनके पास एग्रीकल्चर नहीं, काश्तकारी नहीं, उनको ये मालूम नहीं कि ऐसे काश्तकारी की जाती है, नहीं जानते थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, कहा कि तुम लोग ऐसा क्यों करते हो, छोड़ दो, जो भी खजूर आएंगे उसे ले लो, ये हरकत करने की क्या ज़रूरत है। तो उन्होंने उस साल उसे छोड़ दिया, तो अच्छा खासा घाटा हुआ, नुकसान हुआ सहाबा को, अंसारी सहाबा को नुकसान हुआ। तो उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह, हम ये करते थे तो अच्छी खासी तिजारत होती थी, लेकिन हमने छोड़ दिया तो बहुत बड़ा हमें नुकसान हो गया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त बहुत ज़बरदस्त बात बताई, कहा कि देखो, मैं जो भी बताता हूँ बहैसियत बशर, इंसान होने की हैसियत से मैं जो भी आपको बताता हूँ वो मेरी राय है, इसे तुम रद्द भी कर सकते हो, लेकिन मैं जब अल्लाह की तरफ से पैगाम सुनाऊं उसे तुम रद्द नहीं कर सकते, तो उसे तुम रिजेक्ट नहीं कर सकते, ये अल्लाह का पैगाम होता है। तो मैं बहैसियत इंसान, बहैसियत बशर, मेरे तजुर्बात की बुनियाद पर, मेरे मुशाहदात की बुनियाद पर,
मेरे एक्सपीरियंस की बिना पर अगर मैं किसी चीज के ताल्लुक से कहूं कि यह चीज तुम करो तो इसमें तुम्हारे लिए इख्तियार होता है, लेकिन वो चीज जो मैं अल्लाह की तरफ से तुम्हें सुनाता हूं इसमें तुम्हारे लिए इख्तियार नहीं, तुम्हें उसे करना ही करना है। तो इससे क्लियर कट बात मालूम हो गई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में सहाबा को जो बताया कि ये इबादत है वही इबादत है, जिसे बताया नहीं वो इबादत हो नहीं सकती। अगर किसी ने कहा बाद में आकर के ये भी इबादत है तो वो गोया कि नबुवत का दावा कर रहा है, जबकि ये मुमकिन नहीं, जबकि ये मुमकिन नहीं। तो अजीज दोस्तों, दो कंडीशंस इबादत कबूल होने के लिए। पहला कंडीशन, ये सिर्फ अल्लाह ही के लिए हो। दूसरा कंडीशन, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताए हुए तरीके पर हो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी हो, तब जाके वो चीज़ वो इबादत मकबूल होती है। तो पहला कंडीशन तौहीद, दूसरा कंडीशन सुन्नत। इबादत कबूल होने के लिए दो कंडीशन, पहला कंडीशन तौहीद, दूसरा कंडीशन सुन्नत। अब ये पहला जो कंडीशन है ये मार खा जाए, यानी ये कंडीशन टूट जाए, तो वहां पैदा होता है शिर्क। दूसरा कंडीशन मार खा जाए, वहां पैदा होती है बिदात। यानी अल्लाह ही के लिए इबादत करनी चाहिए। अगर किसी ने दूसरे को अल्लाह की इबादत में शामिल कर ली तो वहां पैदा हो जाता है शिर्क। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर अमल करें, वहां पर अगर करने वाले ने अपने तौर से इजाफा कर लिया, करने वाले ने अपने तौर से किसी चीज को घटा लिया, तो वहां पर वो चीज बन जाती है बिदात। शिर्क और बिदात ये दोनों मर्दूद है, ये दोनों इस्लाम की नजर में मकबूल नहीं। तो यहां से समझ लीजिए अजीज दोस्तों, इबादत कबूल होने के लिए दो कंडीशन है, आदत के लिए कोई कंडीशन नहीं। ये तो आपकी जरूरत है, आदत में आदत जो है ऐसे ही जायज है, इंसान अपनी आदत करता है, अपने तौर से करता है, जिसमें वो अल्लाह तौहीद अल्लाह ही के लिए नहीं बल्कि ना उसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैरवी है, वो अपनी जरूरियात पूरी करता है, तो वो है आदत। तो आदत के लिए कोई कंडीशन नहीं, इबादत के लिए दो कंडीशन है, इबादत के लिए दो कंडीशन है। तो यहां पर एक उसूल समझ लीजिए, हर इबादत जिसे शरीयत ने इबादत नहीं बताई है वो इबादत हो नहीं सकती। यानी इबादतों का दरवाजा बंद, अल असल फिल इबादा अत तहरीम, इबादत असल में हराम है, इबादतों का दरवाजा बंद है, इबादत असल में हराम है जब तक के शरीयत ये ना कह दे कि ये इबादत जायज है, ये इबादत करना चाहिए, ये इबादत है। इबादतों का दरवाजा बंद है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, खुला था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए, बंद हो गया। एक है आदत, इसके दरवाजे हमेशा खुला है। अब आदत में जिन आदतों को शरीयत ने हराम करार दिया उन्हें हम करेंगे तो गुनाह हो जाए, गुनाह में पड़ जाएंगे। तो इबादत चेक करने के लिए हमारे पास उसूल यह है कि पहले हम देखेंगे कि क्या कुरान हदीस में अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने इसे बताया है कि नहीं बताया है। अगर नहीं बताया है तो वो इबादत हो नहीं सकती। और आदत में हम ये देखेंगे कि क्या अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने इसे रोका है, अगर रोका है तो नहीं करेंगे, नहीं रोका गया है तो कर गुजरेंगे। तो इबादत में हम देखेंगे कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने करने का हुक्म दिया है कि नहीं दिया है। आदत में हम ये देखेंगे कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने रोका तो नहीं। तो उसका माना यह कि अगर आपके सामने किसी ने कहा कि भाई ये भी इबादत है तो आप चेक करेंगे कि ये इबादत है कि नहीं, अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने कहा कि नहीं। अगर किसी ने कोई आदत को कहा कि ये हराम है तब चेक करेंगे कि यह आदत हराम है कि नहीं, वरना अगर आदत है तो कर सकता है आदमी। जैसे आदत में से क्या है, आपकी जरूरियात है, बस्ती बनाना है, ये जो टेक्नोलॉजी अब इस्तेमाल करते हैं, कई लोगों ने इसे समझने में गलती की है ना, कई लोगों ने समझ लिया कि हर वो नई चीज बिदात है, इसीलिए ताना कसते हैं, कहते हैं कि जो लोग ये कहते हैं कि बिदात है, कहते हैं कि भाई अगर बिदात है तो जमीन में चलना भी बिदात है, कारों में चलना भी इबादत है, बाइकों में जाना भी इबादत है। क्यों? क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कार बाइक्स नहीं थे, उनके जमाने में तो ऊंट था,
तो बुनियादी सवाल यह है कि ऊंट पे सवार होना, कार में सवार होना, बाइक में सवार होना, इसका ताल्लुक इबादत से है कि आदत से है? क्या आप बाइक में इसलिए सवार होते हैं कि अल्लाह खुश हो जाए? क्या आप बाइक में बैठकर इसलिए जाते हैं कि आपको सवाब मिलेगा? नहीं, आप तो अपनी जरूरत पूरी करते हैं, तो यह है आदत। अगर आप ऐसा अमल कर रहे हैं जिसमें आप चाहते हैं कि अल्लाह खुश हो जाए, तो वो चीज फिर चेक करेंगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है कि नहीं बताया है। अब मिसाल के तौर पर बाज लोग हमारे माशरे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बर्थडे मनाते हैं, यौम पैदाइश मनाते हैं, है ना? और जब उनसे कहा जाता है कि ये चीज साबित नहीं, तो फौरन कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश कैसे साबित नहीं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमारे रसूल हैं, हमारे आका हैं, क्या हम उनकी पैदाइश में खुशियां नहीं मनाएंगे? तो बुनियादी सवाल, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के दिन ईद मनाना, खुशियां मनाना, सेलिब्रेट करना, आप इसे किस लिए करते हैं? आप इसलिए तो नहीं करते कि आप जैसे आप इसमें कोई सवाब नहीं चाहते हो, बल्कि आप करते हैं, आपकी नीयत क्या होती है कि इसमें आपको अजर मिलेगा, इसीलिए तो करते हैं ना। आप खुशियां मनाते हैं ये समझते हैं कि अल्लाह के रसूल हैं, अगर हम खुशी मनाएंगे, बाज लोग तो रोजा भी रखते हैं, हम रोजा रखते हैं इसलिए कि हमें अजर मिलेगा, बहुत बड़ा दिन है, मुबारक दिन है। तो जब आप कोई काम अजर के लिए, सवाब के लिए करते हैं, तो वो चीज इबादत हो जाती है। जब इबादत हो गई तो फिर चेक करेंगे कि अल्लाह अल्लाह के रसूल ने बताया है कि नहीं बताया है। अगर नहीं बताया है तो बिदात हो जाएगी। आदत में हम ये चेक करेंगे कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने रोका है कि नहीं रोका है। अगर रोका है तो रुकेंगे, अगर नहीं रोका है तो रुकने की जरूरत नहीं। तो आदत में असल आदत में असल चीज क्या है? मुबाह है, जायज है। ये नहीं तलाश करेंगे कि करना है कि नहीं करना है, शरीयत ने कहीं इसका इसे करने का हुक्म दिया है कि नहीं दिया है। मिसाल के तौर पर मोबाइल का इस्तेमाल करना, आप जाके हम शरीयत में नहीं ढूंढेंगे कि मोबाइल का इस्तेमाल करना जायज है नहीं है, कहाँ है वो आयत, कहाँ है कुरान, हमें तलाश नहीं करेंगे। क्योंकि मोबाइल आप इस्तेमाल करते हैं अपनी जरूरत के लिए, सवाब के लिए करते हैं नहीं करते हैं। जब आप अपने लिए इस्तेमाल करते हैं तो ये चीज हो गई आदत। तो आदत साबित करने के लिए हम देखने की जरूरत नहीं, बल्कि आदत तो है ये देखेंगे कि ये हराम है कि नहीं, शरीयत ने हराम करार दिया है, कहीं इसकी तहरीम आई है, तब रुक जाएंगे। आदतों की मिसाल, जैसे आदत हराम आदतों की मिसालें, जैसे हम देखते हैं कि जाहिलियत में उनके पास एक तरीका था कि बीमार हो जाए कोई तो दाग कर इलाज करते थे। दाग कर नबी सल्लम ने रोक दिया, दाग कर इलाज करने से नबी सल्लम मना किया। उसी तरीके से बास कबाइल का तरीका होता है आज भी अफ्रीका के अंदर कि वो अपने चेहरे में चीर लेते हैं इधर इस तरफ, ताकि मालूम हो कि हम फलां कबीले के हैं। इसे आदमी को खुद को नुकसान होता है ना, खून निकल आता है। तो इस्लाम ने ऐसे आदत को हराम करार दिया। किसी भी खास रंग का लिबास पहनना, जैसे सैफरान रंग का ज़ाफ़रानी लिबास पहनना, शरीयत ने रोका है उसे। तो ये आपके आदत में दाखिल, आप कपड़े पहनते हैं अपनी जरूरत के लिए, शरीयत ने कहा कि ये रंग का कपड़ा मत पहने आप, हम रुक जाएंगे। उसी तरीके से मर्द का लिबास औरत पहनना, औरत का लिबास मर्द पहनना, शरीयत ने रोका है। लान अल्लाह अल मुतशब्बिहीन बिन्निसा वल मुतशब्बिहात बिर्रिजाल, अल्लाह की लानत है ऐसी औरतों पर जो मर्दों का लिबास पहनती है, और ऐसे मर्दों पर जो औरतों का लिबास पहनते हैं। लिबास पहनने में क्या रखा हुआ है? क्या हम लिबास पहनते हैं अल्लाह को खुश करने के लिए? नहीं, ये तो हमारी जरूरत है। तो फौरन यहां पर हम देखेंगे कि शरीयत तो रोका है, रोका है तो रुक जाएंगे। अगर रोकने के बावजूद करेंगे तो ये गुनाह है, इसे बिदात नहीं कहते, ये है गुनाह। चूंकि लानत का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है तो ये बड़े गुनाह में दाखिल है ना। तो इस एतबार से इस कायदे को अच्छी तरीके समझ लीजिए, ऐसा जबरदस्त कायदा है कि तमाम परेशानियों का हल निकल जाता है। बहुत सारे लोग कन्फ्यूजन में रहते हैं कि भाई कौन हर चीज में बिदात करें, तो लोग कहते हैं कि बिदात करें तो फिर क्या करें क्या ना करें। तो बात बिल्कुल वाज़े, शरीयत ने पहले से ही वाज़े कर दिया कि भाई बिदात का ताल्लुक इबादत से है। अगर आप कोई भी चीज दीन समझकर सवाब की नीयत से करते हैं और उस चीज को शरीयत ने नहीं बताया, बिदात है। अब वो चीज जिसे जिस ताल्लुक से शरीयत खामोश है, उसे करने में कोई हर्ज नहीं,
वो करने आपकी जरूरत है तो आप करते जाइए, अगर जगह सवाब नहीं मिलेगा उसमें, सवाब नहीं मिलेगा। गाड़ी में बैठकर जाना, कार में बैठकर जाना, फलां लिबास पहनना, फलां ये तो इसमें तो अजर नहीं है आपके लिए, ये तो आप अपनी जरूरत पूरी करने, वॉच का पहनना मिसाल के तौर पर। तो ये बात अच्छी तरीके से समझ लीजिए, एक है इबादत और एक है आदत। तो इबादत कबूल होने के दो कंडीशन, पहला कंडीशन मैंने बताया कि अल्लाह के लिए, दूसरा कंडीशन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी। तो नबी सल्लम की पैरवी जहाँ ना हो वहाँ बिदात पैदा हो जाती है, समझे आप। तो बिदात का माना क्या है, बिदात का माना शरीयत में, शरीयत में दीन में अपने तौर से किसी भी चीज़ की इजाफत करना, यह है बिदात। मन आमिल अमलन लैस अलैहि अमरुना फहुव रद्द, हक कोई आदमी ऐसा अमल करे जिसमें हमने उस पर ठप्पा नहीं लगाया, यानी जिसे हमने रिकग्नाइज नहीं किया वो रिजेक्टेड है। क्या माना, यानी ऐसा अमल आप करते हैं दीन के नाम से जिसे हमने नहीं दिखाया है वो है रिजेक्टेड। मन अहदथ फी अमरिना हादा मा लैसा मिनहु फहुव रद्द, अगर कोई आदमी हमारे मामले में यानी हमारे दीन में एक ऐसी चीज का आगाज करे जिसे हमने बताया नहीं, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं बताया, तो वो चीज बिदात हो जाती है। तो दीन में इजाफत करना अपने तौर से बिदात है, क्योंकि दीन पूरे का पूरा इबादत, दीन पूरे का पूरा इबादत है, इसमें अपने तौर से इबादत करना बिदात है। तो ये रही बिदात। अब बिदात की कई किस्में हैं, अब चलिए पहले शिर्क देख लेते हैं, बाद में बिदात में आते हैं। शिर्क क्या है, पहला कंडीशन मार खा जाए अल्लाह ही के लिए इबादत हो, ये कंडीशन टूट जाए तो वहां पर शिर्क पैदा हो जाता है, यानी अल्लाह के लिए भी और अल्लाह के साथ दूसरों के लिए भी इबादत हो तो वो है शिर्क। शिर्क का माना यह नहीं कि अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत करे, ये नहीं शिर्क का माना। शिर्क का माना जोड़ लेना, एसोसिएटिंग पार्टनर्स, दूसरों को दाखिल कर लेना, शरीक कर लेना, यह माना है। तो अल्लाह की इबादत के साथ साथ दूसरों की इबादत, कई लोगों ने समझा है कि शिर्क का माना यह कि अल्लाह के अलावा दूसरों की इबादत करना, नहीं नहीं, ऐसा कोई नहीं करता, मुशरिकीन ने भी नहीं किया, मुशरिकीन भी अल्लाह की भी इबादत करते थे साथ साथ दूसरे बुतों की इबादत करते थे, यह है शिर्क, यह है शिर्क जो कि बहुत बड़ा जुल्म है। इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, बिला शुबा शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। कैसा जुल्म है भाई, जुल्म इस एतबार से है कि जो इबादत सिर्फ अल्लाह की है, जिसने तुम्हें बनाया, पैदा किया, खिलाया पिलाया, सब कुछ दिया, और जब बात इबादत की आती है तो आप दूसरों को भी शामिल कर लेते हो। इसकी मिसाल तो ऐसी है कि एक साहब एक कंपनी में काम करते हैं और उस कंपनी से तनख्वाह लेते हैं, स्टाफ हैं उस कंपनी के, लेकिन ये काम, सब काम, तरक्की के पूरे काम एक दूसरी कंपनी के लिए करते हैं, जिस कंपनी से तनख्वाह लेते हैं उसके लिए बराए नाम काम करते हैं, लेकिन हकीकी काम, तरक्की का काम वो किसके लिए करते हैं, किसी दूसरी कंपनी के लिए करते हैं। तो बेइंसाफी है, आप जहाँ तनख्वाह लेते हैं आप उसी कंपनी के लिए काम कीजिए ना भाई। तो ऐसे ही इंसान है जो अल्लाह के पैदा करदा हैं, अल्लाह ने उन्हें बनाया है, अल्लाह उन्हें खिलाता है, मालिक, खालिक, राज़िक, मुदब्बिर, वो सब कुछ है, लेकिन जब इबादत करते हैं तो दूसरों को भी शरीक कर लेते हैं। इसलिए इस्लाम ने कहा कि ये शिर्क जुल्म है, जुल्म, शिर्क जुल्म है, बेइंसाफी है, गैर अदल है। अच्छा, और शिर्क करने वाले के लिए सजा क्या है, वो मैं युशरिक बिल्लाही फकद हर्रम अल्लाह अलैहिल जन्ना व मौहुन नार, जिसने शिर्क किया उस पर जन्नत हराम है और उसका ठिकाना जहन्नम है। इन्ना अल्लाह ला यगफिर अन युशरक बिह व यगफिर मा दून ذلك لمن يشاء, उसूल है, अल्लाह सुभानहु व तआला शिर्क करने वालों को माफ नहीं करता, उसके अलावा दूसरे जो भी गुनाह है अल्लाह उन्हें माफ करता है, शिर्क करने वालों को माफ नहीं करता जब तक कि वो तौबा ना कर ले। तो इतनी कठिन चीज है शिर्क, अल्लाह शिर्क को पसंद नहीं करता। अच्छा, आप थोड़ी सी शिर्क की तारीख भी सुन लीजिए, शिर्क कैसे इस उम्मत में आई। हम सब जानते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे, वो अल्लाह ने उन्हें ज़मीन में भेजा, जन्नत में अल्लाह ने उन्हें बनाया, उनकी पैदाइश जन्नत में हुई, जन्नत में अल्लाह ने उन्हें बनाया, और उसके बाद अल्लाह ने हवा को बनाया, ये दोनों जन्नत में थे। फिर अल्लाह ने हुक्म दिया कि फलां दरख्त के करीब मत जाना, उसका फल मत खाना, लेकिन शैतान ने वसवसा डाला और आदम और हवा ने दोनों ने उस फल को खाया,
जब जैसे ही दोनों ने फल खा लिया तो अल्लाह की नाफरमानी हुई, तो अल्लाह ने आदम और हव्वा को जन्नत से निकाल दिया और वो आए दुनिया में। और जब दुनिया में आए तो ये जो आदम थे ये अल्लाह के नबी थे, इनके यहाँ अल्लाह की तरफ से वही आया करती थी, ये अल्लाह के नबी थे। तो जब दुनिया कायम हुई ये असल तौहीद पर कायम हुई, यहाँ पर शिर्क का ज़रा बराबर भी शायबा नहीं था, सब अल्लाह ही की इबादत करते थे। लेकिन कैसे इस उम्मत में शिर्क दाखिल हो गया ये जानना बहुत ज़रूरी है। शिर्क उस वक्त दाखिल हुआ जैसे इब्ने अब्बास की रिवायत है बुखारी वगैरह में कि काना नस उम्मत वाहिदा, सब एक इबादत करते थे, एक अल्लाह की बात करते थे। तो जब आदम अलैहिस्सलाम चले गए, आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में बड़े नेक लोग पैदा हुए और ये जो नेक लोग थे इन्होंने सबको अल्लाह की तालीम दी। और इसी रिवायत में आता है इब्ने अब्बास कहते हैं कि 1000 साल तक लगभग, आशारा था कुरून, 1000 साल तक शिर्क नहीं था। आदम अलैहिस्सलाम के बाद 1000 साल तक शिर्क नहीं था, सब तौहीद पर थे, बड़े नेक लोग हुआ करते थे। उसके बाद शिर्क आगाज हुआ। शिर्क आगाज कैसे हुआ कि आदम अलैहिस्सलाम के बाद जो कौम आई वो कौम में बड़े अच्छे लोग आए, बड़े नेक लोग आए, उन्होंने दावत का काम किया। और जब ये नेक लोग इस दुनिया से छोड़कर चले गए तो उसके बाद ऐसे बदबخت लोग आए जिन्होंने दीन को बालाए ताक रखा, उनके अंदर जहल आम हो गया, जहल इग्नोरेंस आम हो गया, इल्म बहुत कम हो गया, इल्म शरीयत का इल्म बहुत कम हो गया। तो हुआ ये कि ये जो लोग थे इन्हें कहा गया कि तुम अपने बड़ों को भूल जाओगे, बल्कि शैतान ने कहा कि तुम अपने बड़ों को भूल जाओगे, कितने बड़े लोग थे वो, तुम इन लोगों को भूल जाओगे, कैसे भूल सकते हो, चलो अब इनके बुत बनाओ, इन्हें तुम अपनी इबादत गाहों में रख लो। और जब ये कौम वालों ने शैतान की बात सुन के उन्होंने बुत बनाई, वला तदरुन वद वला सुआ वला यगूथ वला यउक वला नसर वकद अदल्लू कसीरा, सूरह नूह में ये 5 बुतों का जिक्र है जो कि नेक लोग हुआ करते थे। उसमें कौन है? वद, सुआ, यगूथ, यउक, नसर, ये 5 बड़े नेक लोग हुआ करते थे। इनके बुतों को बनाकर उन्होंने अपनी अपनी इबादत गाहों में नस्ब कर ली, इन्हें इबादत करने के लिए नहीं बल्कि इन्हें देखें तो इन्हें याद आ जाए अल्लाह, उनकी तालीमात याद आ जाएं, उनकी बताई हुई बातें याद आ जाएं, ताकि इनके अंदर वो इबादत का जज्बा पैदा हो। इसलिए पहला काम इनके तरफ से ऐसा हुआ। फिर शैतान एक दूसरे जनरेशन के पास आया, ये लोग चले गए। उसके बाद उन लोगों से शैतान ने कहा कि तुम क्या कर रहे हो, ये जो बड़े बड़े लोगों के जो बुत रखे हुए हैं क्या तुम्हें मालूम नहीं कि बड़े लोग थे, बड़े नेक लोग थे, क्या तुम उनसे भी ज्यादा नेक हो गए हो? हरगिज हो नहीं सकता। तुम अगर चाहते हो कि तुम्हारी इबादतें अल्लाह के यहां मकबूल हो, तुम तो बड़े गुनहगार लोग हो, तुम तो गंदे लोग हो, तुमने इतना गुनाह किया, इतना गुनाह किया कि तुम्हारी बात अल्लाह नहीं सुनेगा, अल्लाह तो तुमसे रूठा हुआ है, नाराज है तुम लोगों से, तुम सीधे अल्लाह के पास जा नहीं सकते, तुम इन बुतों का वसीला ढूंढो, इबादत करो और कहो कि अल्लाह इन नेक लोगों के वसीले से, तुफैल से हमारी इबादत कबूल फरमा। तो फिर वो नस्ल भी चली गई, तो दूसरा जनरेशन आया, तो शैतान ने कहा कि क्या कर रहे हो, यही लोग काफी हैं तुम्हारे लिए, तुम इतने गुनहगार और इतने मक्कार लोग हो कि तुम अल्लाह के यहां खड़ने की जरूरत कैसे है तुम्हारी, तुम इन लोगों की इबादत करो, ये तुम्हारा मामला देख लेंगे। तो वहां से शुरू हुआ शिर्क, लोग गए और इनकी परस्तिश शुरू कर ली, सीधे इन बुतों की इबादत शुरू कर ली। तो यहां से शिर्क आगाज हुआ। अब ये कौन सी कौम थी? ये नूह अलैहिस्सलाम की पहले की कौम थी, यानी आदम अलैहिस्सलाम के बाद 1000 साल के बाद जो कौम आई थी उनके यहां ये फसाद बरपा हो गया था, ये फितने आम हो गए थे कि उन्होंने शिर्क करना शुरू कर लिया, गैरुल्लाह के सामने सजदा करना शुरू कर लिया। तो उसके बाद अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम को भेजा, इसीलिए नूह को कहा जाता है कि पहले रसूल है, आदम पहले नबी हैं। क्यों रसूल कहा गया? क्योंकि रसूल की हैसियत से अब ऐसी कौम के दरमियान आ रहे हैं जहां पर मुखालफतें होने वाली हैं, जहां पर झगड़ा होने वाला है,
मामूली चीज नहीं, लोगों को आप शिर्क से रोक लें। तो इंशाल्लाह हम जब रसूलों पर गुफ्तगू करेंगे देखेंगे कि रसूल और नबी में फर्क क्या है, तफसील से वहां बात आएगी इंशाल्लाह। अब फिलहाल इतना समझ लीजिए कि आदम पहले नबी थे और रसूल पहले नूह थे। तो नूह अलैहिस्सलाम आए और उन्होंने फिर दावत का काम किया, फिर इन्हें सुधारने का काम किया, दुरुस्तगी पैदा की, अल्लाह की तरफ बुलाया, तौहीद की बात सुनाई। लेकिन फिर वही, बहुत कम लोगों ने इनकी बात सुनी और अक्सर व बेशतर लोग इनकी मुखालफत पर उतर आए, ना कि सिर्फ मुखालफत बल्कि इन्हें ख़त्म करना चाहते थे। तो अल्लाह कहता है कि नूह अलैहिस्सलाम की दावत अल्फ सनतिन इल्ला खम्सीन आमा, 1000 साल में 50 कम, यानी कितने 950 साल की इनकी दावत है। बस 950 साल इन्होंने लोगों को बुलाया और लोग करते क्या थे, जालू असाबिअहुम फी आदानिहिम वस्तकबरु इस्तिकबारा, अपने कानों के अंदर अपनी उंगलियों को ठोंस लेते थे और मुकम्मल तकबुरी का इजहार किया। नूह अलैहिस्सलाम का ठट्टा मजाक उड़ाया और उसके बाद अल्लाह की तरफ से अजाब आया, अल्लाह ने सारी दुनिया को डुबो दिया। सिर्फ उस कश्ती में लोग बच गए थे जिन्हें नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कश्ती में दाखिला दे दिया था, और कश्ती और कश्ती के अंदर बाज जानवर, और कहा जाता है कि 80 के आसपास लोग जो नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल से थे वो बच गए, बकिया सब बर्बाद कर दिए गए। यानी अल्लाह की तरफ से ऐलान था कि जब कोई कौम शिर्क में डूब जाती है तो पूरी की पूरी कौम को अल्लाह तबाह व बर्बाद कर देता है, अल्लाह शिर्क को पसंद नहीं करता। लेकिन ये सिलसिला जारी रहा, सिलसिला जारी रहा, शिर्क मौजूद था, अनबिया आते, रसूल आते, लोगों को शिर्क से बचाते, ये सिलसिला जारी था, यहाँ तक कि आखिरी रसूल, आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो वो मक्के के अंदर आए तो वहाँ पर भी बुत परस्ती थी। मक्के के अंदर सबसे पहले बुत परस्ती लाने वाला एक शख्स है जिसका नाम अमर बिन लुहई, नबी सल्लम कहते हैं कि आदमी जहन्नम में होगा। ये पहला आदमी था जिसने जजीरतुल अरब में शिर्क का आगाज किया, वो गया था कहीं और वहां देखा कि लोग पत्थर पूज रहे हैं, ये भी पत्थर लाया, लोगों से कहा कि पूजो आपको फायदा होगा, तो वहां से पत्थर की परस्ती शुरू हुई, वरना लोग शिर्क में नहीं थे। तो लोग हमेशा तौहीद में हुआ करते हैं, डिफॉल्ट पोजीशन लोगों की तौहीद की है, शिर्क बाद में दाखिल हुआ। शिर्क खुद एक नई चीज है, इंसानियत नहीं जानती, लेकिन शैतान इस शिर्क का इतना जोर पैदा करता है कि लोग इस शिर्क को छोड़ने के लिए तैयार नहीं होते। तो शिर्क इंतहाई मनहूस चीज़ है। नूह अलैहिस्सलाम के बाद से लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी अनबिया रसूल आए उन्होंने शिर्क का मुकाबला किया, शिर्क को रोका उन्होंने, और ये शिर्क ऐसी चीज़ थी किसी न किसी एतबार से दाखिल हो जाया करती थी, बड़ी मनहूस थी। इसीलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ क्या है, रब्बि इन्नहुन्न अज़ललन कसीरन मिनन नास, अल्लाह इन बुतों ने कई लोगों को गुमराह कर दिया, चीख चीख दुआ करते थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इमामुत तौहीद कहा गया, इसलिए क्योंकि इन्होंने पूरी जिंदगी से तौहीद की प्रचार में गुजार दी। तो ये थी अजीज दोस्तों मुख्तसर तारीख शिर्क की, यहां से शिर्क का आगाज हुआ, उसके बाद सिलसिला चलता गया, आज भी दुनिया में शिर्क है। ये शिर्क और तौहीद का कश्मकश, यही अजीज दोस्तों दुनिया, तौहीद के प्रस्तार और एक तरफ शिर्क के दीवाने, ये दोनों का मुकाबला होते रहेगा, ये बातिल और ये हक, इनके दरमियान मुकाबला होते रहना है, होते रहना है, यहां तक कि दुनिया खत्म हो जाए। ये लड़ाई हमेशा रहेगी, अल्लाह ने इसे ऐसे ही चाहा है। और अल्लाह का कुरान में कौल है, वलकद ज़रअना कसीरन मिनल इंस, हमने बहुत सारे इंसानों को पैदा किया जहन्नम के लिए, और बहुत सारी इंसानियत जहन्नम में जाने वाली है। तो इस दोस्तों ये अल्लाह का कानून था। तो ये था मुख्तसर शिर्क के ताल्लुक से। अब शिर्क की दो किस्में लिख लीजिए, शिर्क की दो किस्में, एक है शिर्क अकबर और एक है शिर्क असगर। शिर्क अकबर और शिर्क असगर, मेजर शिर्क, माइनर शिर्क, शिर्क अकबर और शिर्क असगर। अच्छा, इससे पहले तकसीम सुनी, ये भी आप जान लीजिए कि शिर्क खुद एक कुफर है, शिर्क खुद एक कुफर है। कुफर का क्या माना, कफर यकफुरु कुफ्रन फहुवा काफिरुन। कुफर का असल लगवी माना यह है कि छुपाना, अपनी फितरत को छुपाना। युजिबुज़ज़ुर्रा लियगीज़ बिहिमुल कुफ्फार,
है ना, कुफार। यहां पर कौन मुराद है? कुफार से मुराद काश्तकार, किसान, जो जो पौधों को यानी जो जो बींजियों को छुपाते हैं मिट्टी में। तो इन्हें कहा गया, चूंकि छुपाने वाले, इन्हें कहा गया काफिर, कुफार। तो छुपाना, हकीकत को छुपाना, फितरत को छुपाना, यह है कुफर। तो कुफर का माना क्या है? कुफर काफिर कौन है? जो इस्लाम का इनकार करें। इस्लाम की जिद है कुफर, ईमान की जिद है निफाक। तो ये कुफर की कई किस्में हैं, कुफर की कई किस्में हैं। एक है कुफरुल जुहूद, कुफरुल जुहूद लिख लीजिए, कुफरुल इस्तेहजा, कुफरुल इस्तेहजा, कुफरुल शिर्क, कुफरुल निफाक, कुफरुल इस्तिकबार, इनकार करने का कुफर, मजाक का कुफर, शिर्क का कुफर, निफाक का कुफर, तकब्बुरी का कुफर, अल्लाह की नाफरमानी जिसे कहते हैं कुफर, अल्लाह की नाफरमानी जिसे कहते हैं कुफर। और काफिर का ठिकाना जहन्नम है। काफिर से आदमी मुसलमान बनता है, कुफर के हुदूद से निकलकर आदमी मुसलमान बनता है। तो यह है कुफर की किस्में। तो शिर्क खुद एक कुफर है, शिर्क खुद कुफर की एक किस्म है, अच्छी तरीके से जान लीजिए। तो जरूरी नहीं कि एक आदमी काफिर होने के लिए मुशरिक हो, एक आदमी बगैर शिर्क के काफिर हो सकता है। उसकी बहुत बड़ी मिसाल खुद शैतान है। शैतान मुशरिक नहीं है, उसने कभी शिर्क नहीं किया, बल्कि उसके बावजूद वो काफिर है। उसका कुफर क्या है? तकब्बुरी, अस्तकबरता, क्या तूने तकबुरी की तूने, अल्लाह कहता है शैतान को देख, जब हमने कहा कि सजदा करो तो तुमने तकबुरी की, तुमने कहा कि खलकतनी मिन नारी व खलकतहु मिन तीन, मुझे तूने आग से बनाया और उसे तूने मिट्टी से बनाया, कैसे हो सकता है मैं उसके सामने झुकूं। तो उसने तकबुरी की, इस्तिकबार किया, और फिर वहां से झगड़ कर मलऊन बनकर निकल गया। तो शैतान ने कभी शिर्क नहीं की, वो तो आदम की पैदाइश से पहले वो तो बहुत बड़े इबादत गुजारों में उसका शुमार होता था, इंतहाई इबादत गुजार बुजुर्ग था। लेकिन जब उसके अंदर वो इस्तिकबार कुफर का जो कुफर पैदा हुआ, जो तकबुरी का कुफर जो पैदा हुआ, उसके बाद वो मलऊन बन गया। तो अजीज दोस्तों, अगर किसी ने दीन के साथ ठट्टा मजाक उड़ाया, वो भी कुफर है, कुफर इस्तेहजा में आएगा। अगर किसी ने दीन के बुनियादी अरकान का इनकार किया, तो वो आ गया कुफर जहूद में। तो ये दो तीन, कितने, चार लिखे हैं आप, चार पांच के हैं कुफर के किस्म। तो शिर्क कुफर है, कई कुफरों की एक किस्म है शिर्क, इसे अच्छी तरीके समझ लीजिए। अच्छा, अब शिर्क की दो किस्में होंगे, एक है शिर्क अकबर, एक है शिर्क असगर। शिर्क अकबर क्या है, बड़ा शिर्क क्या है, इन दोनों में फर्क क्या है? पहले फर्क लिख लीजिए, बड़ा अगर शिर्क कोई करेगा तो इस्लाम से खारिज हो जाता है, वो गैर मुसलमान हो जाता है, उसे मुशरिक कहा जाएगा और जहन्नम में रहेगा, बड़ा शिर्क करने वाला। और बड़ा शिर्क क्या है? गैरुल्लाह को पुकारना है, गैरुल्लाह की इबादत, दुआ ये इबादत है, गैरुल्लाह को मदद के लिए बुलाया, गैरुल्लाह के सामने उसने सजदा किया, यह है शिर्क अकबर, यानी खुला शिर्क, सरीह शिर्क, यह है शिर्क अकबर, जिससे आदमी इस्लाम से खारिज हो जाता है, गैर मुसलमान हो जाता है। और शिर्क असगर से आदमी इस्लाम से बाहर नहीं जाता, वो मुसलमान ही रहता है लेकिन वो मुशरिक नहीं कहलवाएगा। दूसरा फर्क, शिर्क अकबर करने के साथ आदमी जहन्नम का मुस्तहिक हो जाता है, शिर्क असगर से आदमी जहन्नम का मुस्तहिक नहीं होता। शिर्क अकबर करने से, जैसे अहले इल्म ने लिखा कि वो हलाल उद्दम हो जाता है, यानी अगर वो मुशरिक बनके मुसलमानों का दुश्मन बन गया तो उसका खून बहाना जायज होता है। ये शिर्क असगर में ऐसा नहीं होता, हलाल उद्दम नहीं होता। तो ये दो तीन फर्क आप लिख लीजिए। तो सबसे बड़ा फर्क ये है कि शिर्क करने के साथ साथ आदमी इस्लाम से बाहर चले जाता है, वो जहन्नम में रहेगा, शिर्क असगर के साथ ऐसा नहीं होता। अच्छा, शिर्क असगर क्या है? अखवफ मा अखाफ अलैह,
الشرك الأصغر. قيل ما هي يا رسول الله؟ قال الرياء. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ مجھے جس چیز کا ڈر ہے وہ یہ ہے کہ تمہارے درمیان شرک اصغر آ جائے گا. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ شرک اصغر کیا ہے؟ کہا کہ ریاکاری، شو آف کرنا، دکھاوا کرنا عبادات میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اسے میں ڈرتا ہوں، یہ نسلوں، امتوں، قوموں کو برباد کرنے والی چیز ہے. تو شرک اکبر صریح، اوپن شرک. شرک اصغر کیا ہے؟ اوپن شرک نہیں. تو شرک اصغر کے اندر دو قسمیں ہیں، لکھ لیجئے. شرک اصغر کے اندر دو قسمیں ہیں، ایک ہے شرک جلی، ایک ہے شرک خفی. ایک ہے شرک جلی، ایک ہے شرک خفی. یہ شرک اصغر کی دو قسمیں ہیں، شرک جلی اور شرک خفی. آسان ہے، کوئی مشکل بات نہیں. شرک جلی کیا ہے؟ دکھنے والا شرک. شرک خفی کیا ہے؟ چھپا ہوا شرک. اہل علم میں تقسیم کی کہ شرک جلی یہ ہے جو قول میں ہوتا ہے، جیسے اس کی مثال جو ہے من حلف بغیر اللہ فقد اشرک. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر کسی نے غیر اللہ کا قسم کھایا، اگر کسی نے غیر اللہ کی قسم اٹھائی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس نے شرک کیا. کیسے غیر اللہ قسم؟ ماں قسم، جیسے ہم سنتے ہیں لوگ کہتے ہیں ماں قسم، باپ قسم، فلاں کی قسم، ہے نا. اللہ کے علاوہ کسی اور پر قسم نہیں اٹھانا چاہیے. من کان حالفا باللہ فلیحلف باللہ. اگر کوئی آدمی من کان حالفا فلیحلف باللہ، اگر کوئی آدمی قسم کھانا چاہتا ہے تو کس کی قسم کھائے؟ اللہ کی کھائے، اللہ کے علاوہ کسی اور کی نہ کھائے. البتہ یہ اللہ کے لیے جائز ہے کہ وہ اپنے مخلوقات میں سے، اپنی مخلوقات میں سے جس کی چاہے وہ قسم کھائے، لیکن بندوں کے لیے جائز نہیں کہ وہ کس کی قسم کھانا چاہے کھا لے، ایسا نہیں ہو سکتا. بلکہ وہ قسم کھائیں گے صرف اللہ کی. تو قسم کھانا غیر اللہ کی، اگر کسی نے غیر اللہ کی قسم کھا لی تو کیا وہ جہنم میں چلے جائے گا؟ نہیں نہیں، وہ اسلامی میں رہتا ہے، البتہ اس نے شرک اصغر کیا ہے جو بڑے گناہوں سے ڈینجر ہے. شرک اصغر کی خطرناکی کیا ہے؟ یہ بڑے بڑے گناہوں سے خطرناک ہے. بڑے بڑے گناہ جتنے بھی ہیں سوائے شرک کے، اس سے خطرناک ہے یہ شرک اصغر. اور یہ غیر اللہ کی قسم اٹھانا، یہ شرک اصغر کی قسم ہے جسے شرک جلی کہتے ہیں. شرک خفی کیا ہے؟ شرک خفی عمل میں شرک، عمل میں شرک. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صاحب آئے اسلام قبول کرنے کے لیے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ہاتھ میں دیکھا کہ وہ کچھ اپنے پاس تعویذ جیسا ایک گنڈا لگائے ہوئے تھے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس گنڈے کو نکالو، تب جا کے ہم تمہارا اسلام قبول کریں گے. تو وہ گئے، اس نے ان گنڈا نکالا، تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ہاتھ میں بیعت کی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں کہا من علق التمائم فقد اشرک، اگر کسی نے گنڈے لگائے، تعویذ گنڈے لگائے، اس نے شرک کیا، اس نے شرک کیا. تو یہ کیا ہے؟ عمل میں شرک. یہ ہے عمل میں شرک. تو قول میں شرک ہو تو جلی، عمل میں شرک ہو تو خفی، یہ دونوں شرک اصغر کی قسمیں ہیں، یہ دونوں شرک اصغر کی قسمیں ہیں. اب بعض لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ بھائی تعویذ ہم اگر قرآن کی بنائیں، تعویذ ہم قرآن کی بنائیں تو اسے پہننا جائز ہے کہ نہیں جائز ہے؟ بعض صحابہ سے مروی ہے، جیسے عبداللہ بن عمر وغیرہ سے یہ بات ملتی ہے کہ وہ قرآن لکھ کر، ہے نا، بعض لوگوں سے کہتے کہ وہ اپنے پاس رکھے، اپنے جو بستر میں رکھے، اپنے پاس رکھے. ایک صحابی سے مروی ہے، بقیہ دوسرے صحابہ سے یہ مروی نہیں ہے، بلکہ دوسرے صحابہ نے اسے منع کیا ہے. ہم بات کر رہے ہیں تعویذ جس میں صرف قرآن ہو. میں نے کسی تعویذ کو صرف قرآن پر مشتمل نہیں دیکھا ہے، میں نے کبھی نہیں دیکھا. یہ جتنی بھی تعویذیں ہوتی ہیں، یہ جو گھروں میں لگا لیتے ہیں اور جسموں میں جو لگا لیتے ہیں، آپ اسے کھول کر دیکھیے ہوگا کیا؟ آپ اسے کھول کر دیکھیں گے تو آپ کو ٹیبلز نظر آئیں گے، ٹیبلز بنائے ہوئے ہوں گے، اور اس میں بعض جملوں کو سیدھا لکھا گیا ہوگا، بعض کو الٹا لکھا گیا ہوگا، اور اس میں ہو سکتا ہے کہ قرآن کی آیتیں بھی ہوں، لیکن ان قرآنی آیتوں کے درمیان غیر اللہ کو پکارا گیا ہوگا. نعوذ باللہ، یا بہتات،
نعوذ باللہ، ایسے یہ جنوں کے نام ہوتے ہیں. تو صرف قرآن پر مشتمل میں نے کسی تعویذ، جبکہ میں نے بہت ساری تعویذیں میری زندگی میں دیکھی ہیں، ان گنت تعویذوں کو میں نے دیکھا ہے، تو میں نے کسی بھی تعویذ کو صرف قرآن میں مشتمل نہیں دیکھا. اگر صرف تعویذ قرآن کی آیتیں ہیں تو وہاں پر میں نے آپ کو بتایا عبداللہ بن عمر کی بات، وہ لکھ کر دیا کرتے تھے اور عام صحابہ اسے پسند نہیں کرتے تھے. تو صحیح فیصلہ یہ ہے کہ تعویذ یہ افضل ہے، جو اگرچہ صرف قرآن ہے تو افضل ہے کہ اسے نہ کرے، کیونکہ اس کے ساتھ بیعت بھی ہوگی، آدمی لگا کے پھر وہ استنجا خانے میں چلا جائے گا تو بیعت بھی ہوگی، تو اس لیے اسے چھوڑنا ہی بہتر. اور اس کے بعد قرآن پڑھنے میں اس کی برکت ہے، وننزل من القرآن ما هو شفاء، ہم قرآن میں سے نازل کرتے ہیں ان چیزوں کو جس میں شفا ہے. تو قرآن کا تعلق پڑھنے سے ہے، تو جب تک آپ پڑھیں گے نہیں وہ برکت آپ حاصل نہیں کریں گے. تو قرآن کی برکت حاصل کرنی ہے تو قرآن کو پڑھنا ہے، پڑھنے میں سب کچھ ہے. تو یہ لکھ کر رکھنے سے یہ اتنا فائدہ مند ثابت نہیں ہو سکتا. تو اس لیے لکھ کر رکھنا، اگرچہ کہ صرف قرآن ہو، میں بار بار کہہ رہا ہوں، اگرچہ کہ صرف قرآن ہو تو بھی افضل نہیں ہے، اگرچہ کہ صرف قرآن ہو تو بھی افضل نہیں ہے. اگر قرآن کے ساتھ کوئی چیز ملا دی گئی ہو تو اس کے حرام ہونے میں، شرک ہونے میں ذرا برابر بھی شک نہیں. جتنی بھی آپ تعویذیں دیکھیں گے، آپ وہاں پر ٹیبلز دیکھیں گے اور نمبرز آپ کو نظر آئیں گے، 4 ڈیجٹ 5 ڈیجٹ 6 ڈیجٹ نمبرز آپ کو نظر آئیں گے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایسے ہی نمبر ہے، ایسے ہی نمبر نہیں ہے، یہ نمبروں کا معنی ہوتا ہے جسے جادوگری سمجھ سکتے ہیں. جادو کی کتابوں میں ان نمبر کے ابریویشنز ہوتے ہیں، معنی ہوتے ہیں، تو ان چیزوں کو یہاں پر جوڑا جاتا ہے جو کہ صریح شرک ہوتا ہے. اگر غیر اللہ کو کسی تعویذ میں بلایا گیا تو یہ شرک اصغر نہیں ہے، یہ سیدھے شرک اکبر ہے. ہم ان تعویذوں کی بات کر رہے ہیں جس میں غیر اللہ کو نہیں پکارا گیا ہے، جیسے کسی جانور کا دانت، جیسے جاہلیت میں رکھا کرتے تھے جانوروں کے دانت، ہے نا، سنگ جانوروں کے، یعنی یہ سمجھنا کہ اس سے شیطان دور بھاگے گا، یہ خود جائز نہیں ہے. اگر اس کے اندر غیر اللہ کو پکارا گیا تو یہ صریح شرک ہونے میں کوئی شائبہ نہیں، اچھی طریقے سمجھ لیجئے. تو بہرحال تعویذ صرف قرآن پر مشتمل ہو، صرف قرآن ہی ہو، اس کے اندر کوئی دوسری چیز نہ ہو تو بھی چھوڑنا افضل ہے. اگر اس میں کوئی دوسری چیز ملا دی گئی ہو تو اس کے حرام ہونے میں کوئی شک نہیں، اس کے حرام ہونے میں. اور یہ لمبی بحث ہے جادوگروں کے، جو ان کے پاس جو سحر کی جو طریقے ہیں، لمبی بحث ہے، اس میں میں جانا نہیں چاہتا. چونکہ یہاں پر شرک اصغر کی بات آ گئی ہے تو میں نے اس کی طرف اشارہ کر دیا. تو آپ کے پاس شرک کی دو قسمیں ہیں، ایک ہے شرک اکبر، ایک ہے شرک اصغر. اور شرک اصغر کی دو قسمیں، ایک ہے جلی، ایک خفی. جلی جو قول میں ہے، خفی جو عمل میں ہے. میں نے دونوں کی ایک ایک مثال دے دی آپ کو، قول کی مثال قسم کھانا، عمل کی مثال تعویذ گنڈے لگانا. ورنہ قول کی اور بھی مثالیں ہیں، قول کی اور بھی مثالیں ہیں، اور عمل میں شرک ہونا اس کی بھی بہت ساری مثالیں ہیں، تفصیل میں جانے کا وقت نہیں. تو یہ ہے عزیز دوستو شرک کا مختصر قاقا. چاہے شرک اکبر ہو کہ اصغر، دونوں خطرناک ہیں، دونوں خطرناک ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں سب سے زیادہ کسے ڈرتا ہوں، شرک اصغر سے. شرک اکبر تو تم نہیں کرو گے، یعنی اتنے علم والے تو ہیں کہ روک لیں گے، لیکن شرک اصغر سے بچنے والے بہت کم لوگ ہیں. اچھا اچھا آدمی، اچھا پڑھا لکھا ہوا آدمی، سمجھدار آدمی بھی اس کے پیر پھسل جائیں گے شرک اصغر میں، وہ ریاکاری کر بیٹھے گا، ہے نا، ریاکاری کر بیٹھے گا. ریاکاری مطلب دکھاوا. جب آدمی دکھاوا کرتا ہے خاص طور پر عبادات میں، تو ہوتا کیا ہے، اس کی پوری عبادت اس نے کسی اور کے لیے کر ڈالی. مثال کے طور پر سمجھیے کہ ایک صاحب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، عام طور پر یہ ایسے ہی ہوتا ہے، نماز کے لیے کھڑے ہو گئے، لوگ انہیں دیکھنا شروع کرتے ہیں، تو یہ صاحب، اب ان کا معاملہ بڑا ڈاواں ڈول ہو جاتا ہے کہ یہ شیطان کہہ رہا ہے کہ لوگ تجھے دیکھ رہے ہیں، اب یہ چاہتے ہیں کہ نماز مکمل کریں. اب یہاں پر دو قسم کے لوگ ہیں، ایک جو اچھے ہوتے ہیں عام طور پر، وہ جلدی جلدی عبادت ختم کر لیتے ہیں اور شرک ریا کی اس شرک سے بچنا چاہتے ہیں، آگے بڑھ جاتے ہیں. اب جو پھسل گئے وہ تھوڑی نماز اپنی لمبی کر دیتے ہیں، رکوع سجدہ،
एक हमारे साथी थे, उन्होंने एक चुटकुला सुनाया। उन्होंने कहा कि एक साहब थे तो नमाज के लिए खड़े हुए, दो तीन लोग पीछे आ गए, तो उन्होंने उनकी नमाज देखकर उन तारीफ की, देखिए माशाल्लाह क्या अच्छी नमाज पढ़ रहे हैं, कितनी लंबी नमाज है, कितनी रकात है। ये साहब का दिल इतना भराया, इतना भराया, इतने खुश हुए कि इन्होंने रकात तोड़कर कहा कि आज मैं रोजा भी हूं। रकात तोड़ के कहा कि आज मैं रोजा भी हूं, इसकी भी तारीफ कर दीजिए आप। यानी ये वो लोग हैं जिनके पैर शुरू ही में फिसल जाते हैं। अच्छा, दोनों गलत हैं। ये जो साहब, जो नेक आदमी जिन्होंने अपनी नमाज को बिल्कुल मुख्तसर कर डाली और अपना दामन चुरा के निकल गए वहां से, ये भी गलत हैं और वो भी गलत हैं। तो फिर करना क्या है? करना वो ये जो ये करना चाहते थे इनके पहले, इनके देखने से पहले जो करना चाहते वो कंटिन्यू करें, क्योंकि शैतान का हर बार ऐसे ही भी हो सकता है, वैसे भी हो सकता है। हो सकता है कि शैतान चाहता है कि आप इबादत मुख्तसर करें, आपकी नीयत थी कि लंबी इबादत करें, लोग आ गए तो मुख्तसर आपने कर लिया। शैतान ये चाहता हो कि आप नमाज इबादत कम करें, ये भी शैतान का हमला हो सकता है, और वो तो शैतान का हमला ही, इसमें ज़रा बराबर भी शक नहीं। तो इसलिए अजीज दोस्तों, रियाकारी एक ख़तरनाक चीज़ है, अल्लाह अकबर, इससे दामन चुराना बहुत ही मुश्किल है। कभी कभार ऐसे हो सकता है कि एक आदमी अपनी जबान से अपनी खूब तारीफ करता हो और उसके दिल में शिर्क ना हो, उसके दिल में रिया ना हो, है ना, अपनी तारीफ कर रहा है, वो इसलिए कर रहा है ताकि लोग इस पर अमल करें। उसके दिल में ये बात है कि लोग मुझसे एग्जाम्पल ले और वो खुद अमल करे इस पर, इसकी पूरी नियत ही होती है। ये कहीं पर भी नहीं चाहता कि मैं अपने आप को बड़ा कर लूं, मैं अपनी इबादत दिखा लूं, ये नहीं चाहता, इसके अंदर ये होता ही नहीं है। और कभी कभार ऐसे होता है कि एक आदमी इंतहाई मुत्तकी परहेजगार का लुबादा ओढ़े और दिल में पहाड़ हो शिर्क के, दोनों मुमकिन है। इसीलिए आप किसी आदमी को देखकर या फिर उसकी बातचीत को देखकर उसके दिल में कितना इखलास है ये फैसला नहीं कर सकते आप। बहुत मुश्किल तरीन चीज है, बल्कि नामुमकिनात में से है। लोगों के सीनों को चीर कर देखना यह हमसे मुमकिन नहीं है, यह हो नहीं सकता। तो इसलिए अजीज दोस्तों, यह इंतहाई खतरनाक चीज है, इसमें बड़े बड़ों के पैर फिसल जाते हैं। और यह ऐसा शिर्क है जिसे कहते हैं शिर्क तारी होने वाला शिर्क, टेंपरवरी शिर्क है, थोड़ी देर के लिए आएगा और बाज लोगों के दिलों में घर कर जाता है। बिजली का जो शॉक होता है कभी कभार इंसानों को मार देता है, है ना, एक बिजली का कड़क गिर जाए आदमी मर जाता है कभी कभार, वो ऐसे ही है। कभी कभार ये ऐसा हमला होता है शिर्क असगर का कि आदमी की पूरी तौहीद खत्म, पूरा इखलास खत्म, अब उसके पास कुछ भी था ही नहीं, कई सालों की मेहनत उसकी पानी में चली गई, 50 साल 60 साल की इबादत पूरी पानी में चली गई एक शिर्क असगर की वजह से। तो इसलिए इस ताल्लुक से आदमी को बहुत बहुत मुहतात रहना चाहिए और अल्लाह से दुआ करते रहना चाहिए, अल्लाहुम्म इन्नी अऊज़ु बिका अन उशरिक बिक लिमा आलम व अस्तगफिरुक लिमा ला आलम। ये शिर्क असगर से बचने की बेहतरीन दुआ है, इसे ज़रूर याद कर लें आप। अल्लाह, मैं तुझसे पनाह मांगता हूँ उन चीज़ों में जिसमें मैंने शिर्क किया जो मैं नहीं चाहता था, है ना, बेहतरीन दुआ है। तो आदमी कभी नहीं चाहता लेकिन उसके पैर फिसल जाते हैं, जबान से ऐसे अल्फाज निकल जाते हैं, एक्शंस ऐसे हो जाते हैं कि आदमी वहां पर फिसल जाता है। तो इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये इंतहाई इंतहाई मुसीबत देह चीज है, आदमी रियाकारी में फंस जाए। इसकी तो बहुत सारी मिसालें हैं, इसकी तफसील में मैं जाना नहीं चाहता। तो ये अजीज दोस्तों मुख्तसर खाका है शिर्क का। तो इसकी एक बहन है, छोटी बहन, उसका नाम है बिदअत। अब बिदअत की भी कई किस्में हैं। बिदअत आपने जान लिया कि दीन के नाम से कोई अमल करें जिसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं दिखाया हो, दीन नहीं दिखाया हो, यह है बिदअत। तो ये बिदअत जो है इसकी भी बहन है, इसकी भी किस्म है। एक है बाज बिदअत मुकफ्फिरा हैं, बाज बिदअत मुफस्सिका हैं, बाज बिदअत जो है मुख्तलिफ हैं। तो ये मुकफ्फिरा मुफस्सिका, मुकफ्फिरा बिदअत, बिदअत है लेकिन इसके अंदर कुफ्र है, बिदात है लेकिन इसके अंदर कुफर है। इसकी मिसाल जैसे शिया की बिदात है, इमामिया की बिदात है। कैसे? वो कहते हैं कि सारे 12 के 12 इमाम जितने भी हैं सब इल्म गैब जानते हैं, इसके अंदर कुफर है। तो पूरी बिदात एक नहीं हो सकती अजीज दोस्तों, पूरी एक दर्जे की नहीं है, पूरी एक दर्जे की नहीं है। इसीलिए हम हर मुब्तदी,
हर बिदात करने वाले को एक दर्जा नहीं देख सकते, बल्कि हर बिदात और मुब्तदी उसकी बिदात के हिसाब से उस पर हुक्म लगाएंगे। कभी कभार मामूली खफीफ बिदात हो सकती है और कभी कभार काफिर कर देने वाली बिदात भी हो सकती है। तो ये बिदात की किस्में हैं। तो आज हमारी गुफ्तगू हुई अजीज दोस्तों तौहीदुल उलूहिया पर, हमने शिर्क देखा और बिदात को मुख्तसर तौर पर देख लिया। इंशाल्लाह कल इसी ताल्लुक से चंद बातें बिदात के ताल्लुक से देखेंगे और उसके बाद तौहीदुल अस्मा व सिफात पर हमारी गुफ्तगू मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। कल से मुराद पीर का दिन इंशाल्लाह। हदा बिल्लाही तौफीक व सल्लल्लाहु अलैहि नबी मुहम्मद।